एंड यू एज यू कैन सी आई हैव ड्रॉन फ्यू पिक्चर्स हियर सो इन दिस व्हाट विल वी डू वी विल राइट द टोटल मनी इन द बॉक्स ओके देयर इज सम अमाउंट इज गिवन टू यू एंड वी व्हाट विल वी डू वी विल ऐड ऑल दिस अमाउंट एंड राइट इन द गिवन बॉक्स ओके एम आई ऑडिबल एंड विजिबल टू यू माय बोर्ड इज क्लियर टू यू जस्ट टेल मी इन द चैट सेक्शन ओनली Tell me in the chat section only. Am I audible and visible and my board is visible? Amount is written 10 rupees. Okay. Here is 10 rupees. One more 10 rupees. One more 10 rupees and one more 10 rupees. How many total number of 10 rupees are here? How many total number of... No. It's right in the chat box only, bachche. Right in the chat box. Okay. How many total number of 10 rupees note is here? 4. Okay. So, what is the total amount of 10 rupees here? Only 10 rupees I am talking about. What is the total amount if there is 4 10 rupees note is there? No. Nobody will unmute their speaker. Write in the chat box only. Okay. 40. Very good. So, 10 rupees, 20. 10 rupees, 20 rupees, 30 rupees, 40 rupees. 40 rupees plus here is 5 rupees coin. So, what is the total amount we have? Very good. As most of the students have answered, 45 rupees. Okay. Now, let's the second question. Here is 20 rupees note. Again, 20 rupees note. Again 20 rupees note. What is the total amount if we have 3 20 rupees note? Just tell me about 20 rupees note. How much amount do we have now if we have 3 note of 20 rupees? 60. Very good. And if we have 1 10 rupee note. So what is the total amount do we have? 20 rupees 3 note and 10 rupees 1 note. 70. Very good. So, we have 70 rupees. Okay. Now, the next question is like this. If we have 50 rupees one note, 50 rupees one more note. So, what is the total amount do we have if we have two note of 50 rupees? Tell me. 100. Very good. Okay. Now, 100 and if we have 20 rupees, we add 20 rupees in 100 rupees. What the total amount do we have? What the amount do we have? 120 rupees. Okay. Now we have 2 rupees and 2 coins of 2 rupees. What is the total amount do we have? 50, 50, 100. 100 plus 20, 120. 122. ये 4 रुपीस कितना हुआ टोटल अमाउंट जल्दी बताइए टोटल अमाउंट चैट सेक्शन में लिखिए वेरी गुड 124 रुपीस वेरी गुड चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन वी हैव 100 रुपीस वन नोट एंड 50 रुपीस वन नोट व्हाट इज द टोटल अमाउंट अभी तक इतना ही बताइए सिर्फ 100 रुपीस एंड 50 रुपीस 150 rupees. Very good. Now we add the 10 rupees in 100, 150. 160. Very good. Now we have 5 rupees coin and 1 rupee coin. The total rupees of 5 rupee and 1 rupee coin is 6 rupees. So if we have 100 rupees, we add 50 rupees note in this 150. Then we add 10 rupees in this 160. Then we add 6 rupees. So 166 rupees we have. Okay. Now the next and last question like this. We have 500 rupees. A note of 500 rupee. A 200 rupee note. And 50 rupee note. Now you will tell me what is the total amount do we have. Tell me fast. 750 rupees. Very good.
this is the way how we add our rupees and how we can add the coins in rupees. This is the way. Okay, now I will show you some examples. I hope you have a don't. Now I will show you something more interesting. Okay, so this is clear to you how we can add the amount. Just tell me in the chat section only. Is this clear to you? If you have any query, you can ask. Then we will move further. Okay. So, here is one question for you. There is one boy called Chintu. Okay. This is the boy. For example, my drawing is not that good, so I am drawing like this. Okay, this is Chintu. Chintu went to a shop. Okay, this is a shop. And he went to a shop and he asked to uncle, a shopkeeper man, there is one chocolate he has. Okay, he has a chocolate box and the price of each chocolate is 2 rupees. What is the price of the chocolate is? Tell me in the chat section. 2 rupees. Okay. Chintu's father has given him 10 rupees. Okay. So Chintu has 10 rupees. He went to the uncle's shop and he told to uncle that please uncle give me few chocolates. Here are few chocolates. Okay. What is the amount of one chocolate? Tell me fast. What is the amount of two chocolate? Of one chocolate, sorry. What is the amount of one chocolate? 2 rupees. Chintu has 10 rupees. He went to a shopkeeper. He asked to uncle that uncle मुझे चॉकलेट लेनी है और एक चॉकलेट का प्राइस है 2 rupees. तो कितनी चॉकलेट चिंटू खरीद पाएगा? How many chocolates does a Chintu can buy? No. And don't unmute your speaker. You can write in the chat box. He has 10 rupees. The price of chocolate is 2 rupees. How many chocolates does he can buy? Okay. काफी स्टूडेंट दे रहे हैं जवाब. सर नहीं, स्पीकर अनम्यूट किसी को नहीं करना. अब आप देखिए इसको, आपके पास 10 रुपीज थे. फॉर एग्जाम्पल चिंटू को छोड़ दीजिए, आपके पापा ने आपको 10 रुपीज दिया और आपके पापा ने कहा जाइए चॉकलेट ले आइए. आपने एक मार्केट में गए और आपको पता चला कि भाई मार्केट में तो जो चॉकलेट का प्राइस है वो 2 रुपीज है. अब आप देखिए, आपके पास 10 रुपीज थे, ठीक है, एक चॉकलेट का प्राइस है 2 रुपीज, तो 2 के टेबल में 10 किस पर आता है? जल्दी बताइए, 2 के टेबल पे 10 किस पे आता है? 5 पर. तो आप कितनी चॉकलेट खरीद पाएंगे? 5. ओके, चलिए एक और एग्जांपल देखेंगे हम, आप अच्छे से समझेंगे इसको. चलिए फिर से समझेंगे, एक और एग्जांपल मैं आपको देती हूं. अब एक राधा लड़की है, राधा के पास 50 रुपीज है. चलिए 50 नहीं लेते, 20 ले लेते, 20 रुपीज, ठीक है. वो अपनी मम्मी से 20 रुपीज लेके गई है, एक शॉप में गई है. उस शॉप में उसने देखा है वहां पर कुछ पेंसिल्स मिल रही है, ठीक है, कुछ पेंसिल्स वहां रखी है और उसको वो पेंसिल बहुत अच्छी लग रही है, ठीक है. अब पेंसिल का जो प्राइस है वो है 5 रुपीज, तो बताइए कितनी वो पेंसिल खरीद पाएगी? उसके पास सिर्फ 20 रुपीज है, कितनी पेंसिल खरीद पाएगी? चैट सेक्शन में बताएंगे जल्दी से. ये हमारी राधा है, वेरी गुड. किसने बताया, नाम बताइए. ओके, एमडी शाही हुसैन, वेरी गुड. बट अपने स्पीकर आप म्यूट रखेंगे बच्चे, आप अपने चैट सेक्शन में ही बताएंगे, ठीक है. सो वो कितनी खरीद सकता है? 4. कैसे खरीद सकती है 4 राधा?
उसके पास 20 रुपीज थे, 5 रुपीज की वन वो पेंसिल है, तो 5 के टेबल में 20 कहाँ पर आता है? 4 पर। तो कितनी पेंसिल खरीद पाएगी वो? ओनली 4। ओके, चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं। अब आप मुझे बताएंगे, ठीक है? किसी को कोई डाउट होगा तो वो पूछ सकता है, ठीक है? अब एक कोमल नाम की लड़की है, उसके मम्मी ने उसको 50 रुपीज दिए हैं, ठीक है? और कोमल से बोला है कि आप स्कूल में जाना और अपना टिफिन बॉक्स खरीद लेना, जो टिफिन बॉक्स आप खरीदते हैं ना। हाँ बेटा, हाँ बेटा बोलिए। अगर बेटा नहीं बोलना तो फिर ऐसे मैम क्यों बोला आपने, क्या हुआ बताइए। चलिए नहीं बोलना कोई बात नहीं। सो कोमल के पास 50 रुपीज है, उसकी मम्मी ने उसको 50 रुपीज दिए हैं, और 50 रुपीज देने के बाद उसकी मम्मी ने कहा आप जब स्कूल जाएंगे तो लंच आज मैं नहीं दे रही आपको, आपको मैं 50 रुपीज दे रही हूँ, आप ऐसा करना जितना आपको भूख हो उतने पैकेट खरीद लेना, अब आपका जो खाने का जो प्राइस है स्कूल में लंच का वो कितने रुपीज है? 10 रुपीज, ठीक है? कितने रुपीज है? 10 रुपीज। तो कितने पैकेट जो कोमल है वो खरीद पाएगी, जल्दी बताइए मुझे। उसके पास 50 रुपीज है, एक पैकेट आता है 10 रुपीज का, कितने पैकेट वो खरीद पाएगी, जल्दी बताइए। ओके, काफी बच्चों ने जवाब दे दिया, वो 5 पैकेट्स खरीद पाएगी, ठीक है? चलिए एक लास्ट एग्जांपल और देखते हैं, फिर मैं आपकी क्वेरीज लूंगी, क्या आपकी क्वेरीज हैं। चलिए आप, अब आपका कोई एग्जांपल लेते हैं हम। नीरज है आपकी क्लास में, सो नीरज अपने पापा के साथ मार्केट गया, ठीक है? नीरज के पापा ने कहा आज मेरे पास सिर्फ 70 रुपीज है, आप इसी में अपना जो सामान है वो खरीद लेना, ठीक है? जब नीरज मार्केट में गया तो उसने देखा वहां पर एक अच्छा सा पेंसिल का बॉक्स मिल रहा है, ठीक है, जो ज्योमेट्री बॉक्स होता है ना, और उसका प्राइस है 40 रुपीज। कितना है उसका प्राइस? ये 40 रुपीज। फिर उसने देखा वहां पर एक सुंदर सा पेन भी मिल रहा है, बहुत सुंदर है वो पेन, बहुत ज्यादा ही अच्छा लग रहा है उसको, और उसका प्राइस है 10 रुपीज, ठीक है? और फिर उसने देखा कि वहां पर तो एक मैजिक बुक है, जो मैजिक बुक है उसका प्राइस है 30 रुपीज, ठीक है? तो आप मुझे बताइए इसमें से कौन कौन सी चीजें वो खरीद पाएगा। नीरज है वो मार्केट गया है, उसने एक पेंसिल, एक कलरफुल पेन देखा है, एक मैजिक बुक देखी और एक ज्योमेट्री बॉक्स देखा, तो वो कौन सी दो चीजें खरीद पाएगा? उसके पापा ने कहा सिर्फ मेरे पास 2 चीजों के पैसे हैं, तो आप बताइए वो कौन कौन सा सामान खरीद पाएगा और कौन सा सामान छूट जाएगा, बताइए चैट सेक्शन में जल्दी से। ओके ओके, पेंसिल बॉक्स एंड बुक को खरीद पाएगा, काफी बच्चे बोल रहे हैं। ओके, और बच्चे बताइए क्या क्या खरीद पाएगा। अगर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक अच्छा सा बॉक्स मिल रहा है चॉकलेट से भरा हुआ और उसका प्राइस है 50 रुपीज, ठीक है? और यहाँ पर एक और एक फेविकॉल की बॉटल मिल रही है और उसका प्राइस है 20 रुपीज, ठीक है? और यहाँ पर एक बड़ी सी पेंसिल, लंबी सी पेंसिल मिल रही है और उसका प्राइस है 10 रुपीज। इसमें से वो क्या क्या सामान खरीद पाएगा बताइए जल्दी से। सारी खरीद पाएगा, उसके पास सिर्फ 70 रुपीज है, जल्दी बताइए ध्यान से। या 50 या 20 का जो फेविकॉल की बॉटल है और 10 रुपीज की पेंसिल है, देखिए ध्यान से क्या क्या खरीद। ओके, कुछ बच्चे कह रहे हैं कि वो चॉकलेट का बॉक्स खरीद पाएगा और फेविकॉल की बॉटल, बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि उसके पास तो 70 रुपीज है ना, अगर वो सारा खरीदेगा तो 80 रुपीज होगा, उसके पास 10 रुपीज अभी भी शॉर्टेज है, ठीक है? सो दिस इज हाउ वी एड आवर अमाउंट, दिस इज हाउ वी एड आवर मनी। ओके, नाउ आई एम टेकिंग योर क्वेरीज, सो इफ यू हैव एनी क्वेरी यू कैन आस्क मी।
I'm coming in a face mode. Okay, no queries. चलिए मैं फिर कोई क्वेश्चन पूछती हूँ आपसे, आप मुझे बताइएगा, ठीक है? सभी बच्चे जवाब देंगे, सभी बच्चे, कुछ ही बच्चे जवाब देते हैं. चलिए लास्ट क्वेश्चन मैं एक और पूछती हूँ आपसे. आप मुझे बताइए, आपके घर में पापा ना फ्रूट्स लाए हैं बहुत सारे, ठीक है? फ्रूट्स आए हैं आपके घर में, एप्पल आए हैं और बनाना आए हैं और एक वाटरमेलन आया है, ठीक है? जो एप्पल है वो पापा 2 लाए हैं, ठीक है? पापा एप्पल है जो वो सिर्फ 2 लाए हैं और उसका प्राइस है 20 रुपीज, क्योंकि एक एप्पल 10 रुपीज का आता है, ठीक है? पापा 1 वाटरमेलन लाए हैं और वाटरमेलन का जो प्राइस है वो है 30 रुपीज, ओके? और पापा जो बनाना लाए हैं, बनाना पापा 6 लाए हैं और उसका प्राइस है 50 रुपीज. चलिए टोटल अमाउंट बताइए, जो आपके पापा हैं वो कितने रुपए का सामान लाए हैं, जल्दी बताइए, जल्दी से बताएंगे बच्चे मुझे. ओके, इप्सिता वेरी गुड, ऋतिक वेरी गुड, त्रिशा, सुमेधा, अनिरबन, यस करेक्ट, वेरी गुड, सभी बच्चों ने सही जवाब दिया. बेटा स्पीकर अनम्यूट नहीं करेंगे आप, मैं देख रही हूँ चैट. सो पापा ने जो सामान लिया वो 100 रुपीज का लिया, वेरी गुड. चलिए फिर से एक और क्वेश्चन लेते हैं. अब मुझे आप बताएंगे, पापा ने यहाँ 12 बनानास ले लिए, 6 बनाना हमारे 50 के थे, 12 बनाना कितने के होंगे? 6 बनाना हमारे 50 के थे तो 12 बनाना कितने के होंगे, जल्दी बताइए. वेरी गुड, लेकिन स्पीकर अनम्यूट नहीं कीजिए बच्चे, स्पीकर अनम्यूट नहीं कीजिए, ठीक है? म्यूट रखिए. वेरी गुड, पापा ने 1 वाटरमेलन लिया था जो 30 का आया था. अब पापा ने मान लीजिए यहाँ 2 वाटरमेलन ले लिए, प्राइस बताइए कितना हुआ? 30 का था एक वाटरमेलन, पापा ने 2 वाटरमेलन लिए, कितने के हुए? वेरी गुड, 60 के. और पापा ने यहाँ 2 एप्पल लिए थे वो 20 के हुए थे, अब पापा ने यहाँ 5 एप्पल ले लिए, बताइए कितने के हुए? कितने के हुए बेटा? नो, स्पीकर आप म्यूट रखिए. पापा ने जब 2 एप्पल लिए थे तो 20 के हुए थे, यानी कि एक एप्पल 10 रुपीज का, तो 5 एप्पल लिएंगे तो कितने के होगा अमाउंट? ओके 50, ठीक है? टोटल अमाउंट बताइए पापा ने, बेटा स्पीकर म्यूट रखिए, टोटल अमाउंट बताइए कितना खर्च किया पापा ने, टोटल अमाउंट बताइए बच्चे. 50 plus 60 110 110 to 100 is equal to 210 rupees. पापा ने आज 210 रुपीज खर्च कर दिया. सो इसी तरीके से हम एडिशन को करते हैं, जब अमाउंट को ऐड करते हैं, दिस इज ऐड आवर पॉइंट्स. कैसे हम ऐड करते हैं, चाहे कोई अमाउंट हो, चाहे कोई मनी चीज हो, या घर में कोई सामान आता है, ठीक है? अब पापा मम्मी से, आप पापा मम्मी जो भी शॉपिंग करके आएंगे, आप उनसे पूछेंगे कि कितने का सामान आया और आप उन्हें बताएंगे कि सारा सामान आप कितने की पापा मम्मी ने शॉपिंग की है. करेंगे ये काम सभी बच्चे? आज मम्मी पापा जो भी सामान खरीद के लाएंगे, आप उसका हिसाब करेंगे और मम्मी पापा को बताएंगे कि आपने कितने रुपए खर्च कर दिए, ठीक है? वेरी गुड. चलिए मैं अब आपको एक, कोई क्वेरी है किसी बच्चे को, किसी बच्चे को कोई क्वेरी है? अच्छे से समझ में आया टॉपिक आपको? ओके, आप स्पीकर म्यूट कीजिए, स्पीकर म्यूट कीजिए. अब आप क्या